हेलो मेरे ऐसे टेक्नीशियन भाइयों, तो कैसे आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूँ स्प्रिंग बेंडर से और एक्यूरेट बेंडर से बेंड करके कौन सा बेंड बेस्ट है। आप लोग कमेंट करके मेरे को बताना। तो हम लोग पहला बेंड करने वाले हैं 90 डिग्री बेंड। तो पहला हमने बेंड कर दिया है, ये अपना है स्प्रिंग बेंडर से बेंड। और ये जो दूसरा अपने एक्यूरेट बेंडर से करने वाले हैं 90 डिग्री बेंड। सबसे पहले हमने 45 पे सेट करा, फिर उसके बाद हम उसको धीमे से घुमाएंगे। ये आप लोग देख सकते हो बेंड अपना हो चुका है। तो कौन सा बेंड बेस्ट है आप लोग कमेंट करके मेरे को जरूर बताना। और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करते रहना दोस्तों।